हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। स्वागत है नहीं, मैं नहीं मानता आपका मेरे छोटे से व्लॉग में। तो गाइस बने रहिए, काफी मजा आने वाला है। A few moments later. गाइस ये नई मछली आई, देखो ये मतलब कैफे में नई मछली आई। इसमें इतनी महंगी है भाई, बहुत ही ज्यादा महंगी है, मतलब सॉफ्ट बहुत है। ओह माय गॉड, बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है और देखने में भी काफी अच्छी लगती है। देखो तो मैं दिखाता हूँ, देखो कितनी अच्छी लगी, रखी हुई देखो यहाँ पे। राजा जी। मछली देखो कितनी अच्छी लगी, बहुत ही ज्यादा प्यारी लगी, बहुत ही अच्छी लग रही है। देखो तुम्हें एक चीज बहुत ही अच्छी लग रही है गाइस। और एक चीज हो रही थी नहीं, वो भी दिखाता हूँ आपको। वो दिखा दूं, मतलब इसका ये नहीं पता चल रहा कि है क्या, मतलब घोड़ा है कुत्ता है, पता नहीं, पर अब तक देखो तो मैं दिखाता हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो गाइस ये नहीं पता, देखो ये कैसा है, मतलब देखने में तो ऐसे लगा जैसे कि ये खरगोश हो, पर देखने ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक में लगा जैसे कुत्ता हो। मतलब यार ये कुत्ता भी नहीं है ना, ये खरगोश है। क्या बोला तूने? पता नहीं क्या चीज़ है भाई, पता नहीं, समझ में नहीं आया। देखने में कड़ा बहुत ही अच्छा लगा है, देखो कितना अच्छा लगा है देखने में। देखो कितना अच्छा लगेगा गाइस, बड़ा ही प्यारा लग रहा है। शाबाश बेटा। ये छोटे छोटे बच्चों के लिए, छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना घर में खेलने के लिए, उनके लिए ये बस। देखो ये नया है, मतलब कैफे में नया ही आया था। देखो क्या बोला तूने? गाइस दोनों देखो कितने प्यारे लग रहे हैं साथ में, मतलब फिश भी और ये, मतलब देखने में इसका तो पता नहीं भाई ये क्या चीज़ है। मतलब डॉगी कहते हैं भाई दोनों। देखो कितने अच्छे लग रहे हैं, बड़े ही सुंदर लग रहे हैं। लग रही है, इसके पास जाके देखता हूँ। चलो चलते हैं। गाड़ी स्टार्ट कर। चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट स्टार्ट हम फर्स्ट। देखते हैं गाइस, पूरी गाड़ी को दिखाता हूँ तुम्हें। बजाते थे? नहीं, अब्बा हारमोनियम खाते थे। अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। गाइस बड़ी प्यारी लग रही है भाई, देखो ये शादी में जा रही है शायद, मर्सिडीज है शायद। अच्छा गाइस कितनी प्यारी लगी है, देख लो। देखो तुम्हें पीछे से भी दिखा दी गाइस, सारी बड़ी प्यारी लग रही है भाई, बहुत ही ज्यादा प्यारी लग रही है। हम तो छोटे लोग हैं, हम तो सिर्फ वीडियो ही बना सकते हैं। कितनी अच्छी लग रही है भाई, गाइस बहुत ही अच्छी लग रही है भाई मुझे तो। देख तो कैसे शर्मा रहा है। तो गाइस आज तो ठंड भी बहुत ज्यादा हो रही है भाई, बहुत ज्यादा गाइस, बहुत ज्यादा ठंड हो रही है, बहुत ही ज्यादा। हाथ में मतलब ठिर गए भाई, देखो। बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, ढेर ज्यादा। ये देखो, ये जब चलते हैं ना भाई बहुत ही बढ़िया लगते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। देखो आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा? वो 5 कपलों को आपको अच्छा लगा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।